बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये हमारे पास एक इन्फिनिक्स का फ़ोन है, इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 प्रो। रिंगर की साउंड का इसका इशू है। जब हम कोई भी वीडियो प्ले करते हैं या आपके रिंग टोन्स वगैरह किसी तरह से भी आप साउंड प्ले करते हैं तो उसमें डिस्टॉर्शन आती है, आवाज़ में आवाज़ कट कट के आती है। स्पेशली जब आप साउंड इंक्रीज़ करते हैं फुल वॉल्यूम के ऊपर तो उस वक्त आपकी आवाज़ बिल्कुल रुक रुक के आती है। आज हम इसको सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके आपको बताएंगे कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन की तरफ लेके जा सकते हैं। इससे पहले हमारे पास यही फ़ोन एक दो दफ़ा आया और हम उसको सॉल्व नहीं कर सके थे। अभी ये मैं देखें साउंड प्ले कर रहा हूँ तो इसमें आवाज़ कट कट के आ रही है, टुक टुक की आवाज़ आती है और हम सॉन्ग प्ले नहीं कर सकते। इसको हम वॉल्यूम अगर डाउन करते हैं तो किसी टाइम साउंड ठीक भी आती है, लेकिन वॉल्यूम जैसे इंक्रीज़ करते हैं तो आवाज़ हमारी रुक जाती है और रुक रुक के बस टुक टुक करता है स्पीकर। इसका प्रॉब्लम स्पीकर चेंज करने से या फिर इसकी चार्जिंग स्ट्रिप चेंज करने से या इसकी आईसी पे काम करने से सॉल्व नहीं होता। इससे पहले भी हम इस पर ट्राई कर चुके हैं। आज हमने इस फ़ोन को सॉल्व कर लिया है। इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन के बाद हम आपसे शेयर भी करेंगे कि हमने इसका क्या सॉल्यूशन किया है। अभी हम इसको जंपर जो लगाने रहते हैं वो जंपर करके आपको इसका साउंड वगैरह भी सुनाएंगे और बिल्कुल ओके कंडीशन में आपको बताएंगे कि आपने कहाँ कहाँ जंपर करने हैं और कैसे जंपर करने हैं। इंशाल्लाह आपके पास भी इस तरह का फ़ोन अगर आएगा इस तरह के प्रॉब्लम में तो आप भी उसका इजी सॉल्यूशन कर सकेंगे। देखें जी, हमने इसको अभी ओके कर दिया है। अभी ऑन करके आपको साउंड सुनाते हैं। सर किसी मैसेज कर दियो ना, मैं कहा मैसेज। अच्छा ठीक है, पैसे ही सेंड कर दियो। हाँ जी, 0300 हो देते कोई मसला नहीं है। सर 10 मिनट कोई मसला नहीं, किसी बात में पैसे सेंड करो। 0300 हाँ, लाख रुपया ना भेजना, बस जितने हैं उतने ही भेजना। ठीक है यार। अभी बिल्कुल इसकी साउंड वगैरह ओके हो गई है। इसके अलावा अभी हम इसको ओपन करके दोबारा आपको सॉल्यूशन बताएंगे कैसे हमने कहाँ कहाँ जंपर किए हैं, किस तरह जंपर किए हैं, ताकि आपको भी इसकी समझ आ जाए और आप इजी सॉल्यूशन अपने फ़ोन का भी इसी तरह कर सकें। चलें आपको दिखाते हैं। अभी फ़ोन ओपन करके जूम करके इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे, कोशिश करेंगे कि जितना क्लियरली आपको दिखा सकें। ये देखिए जी, एक जंपर हमने वी बस के ऊपर यहाँ पे किया है, इस पॉइंट के ऊपर। यहाँ पे भी आप कर सकते हैं, इस पॉइंट पे भी कर सकते हैं। इसके अलावा इस जैक के पहले दो पॉइंट जो हैं उनके ऊपर भी कर सकते हैं, अंदर वाली साइड पे। इसके अलावा नीचे वाली साइड पे भी मैं आपको दिखाता हूँ हमने जहाँ पे जंपर किए। ये देखें जी, जैक के पहले पॉइंट पे हमने जंपर किया है। ये आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ अगर आपको नज़र आ रहा हो तो।
ये देखें जी, पहले पॉइंट पे हमने जंपर किया। यही जंपर आप नीचे जैक के ऊपर भी कर सकते हैं। हमने पैनल के जैक के ऊपर किया है, थोड़ा इजी था इसलिए। बाकी आप चार्जिंग जो बेस है इसके पहले पॉइंट्स के ऊपर भी कर सकते हैं। अभी आपको मैंने साउंड भी सुनाई है, बिल्कुल ओके है और इसका मसला सॉल्व हो गया है। आप भी इसी तरह अपने फ़ोन का इजी सलूशन कर सकते हैं। अभी दोबारा पैक करके मैं आपको साउंड भी सुना देता हूँ। इसके अलावा इसको रिंगर चेंज करके इसकी चार्जिंग कार्ड वगैरह चेंज करने से इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता। ये हम लोगों ने पहले भी इसका काफ़ी सॉल्व करने की कोशिश की है, लेकिन इस तरह किसी सेंस में हो नहीं रहा था। इसके अलावा एक और फ़ोन था स्मार्ट 80, उसकी हमने ये आईसी वगैरह भी उतार के दोबारा पावर आईसी वगैरह भी रिवॉल्व की थी, लेकिन उससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ था।